का हो दीदी लोगन देखा तो हम लोग का दिखावा थे कितना बारिश होता आज हमारे घर और बनारस में, रामनगर बनारस में दिखावा थे। तो हम अपने घर के छत को से आवा था पानी सीढ़ी के रास्ता से, तो देखा दिखावा थे। हाय देखा देखा तो वो लोगन है, हाय देखा ये आंगन है हमार, आंगन में देखा पानी गया था वहाँ पर देखा बहुत तेज पानी बरसत है भगवान जी। अब सोचा जा कि हम तो आज मायके ना गए, कल जाके रक्षाबंधन भी तो सोचा ऐसे कल ना बारिश हो तो चाहिए।